हेलो प्यारे बच्चों, आज हम अपनी इस वीडियो में साउंड ऑफ ई के 3 लेटर्स वर्ड सीखेंगे। तो अगर आपको मेरे द्वारा पढ़ाया हुआ समझ में आता है और आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगती हैं तो प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। मैंने साउंड ऑफ ए के 3 लेटर्स और 4 लेटर्स वर्ड की वीडियो पहले डाल चुकी हूँ। उसमें मैंने आपको ए के साउंड 3 लेटर्स और 4 लेटर्स वाले पढ़ने सिखाए थे। आज हम इसमें साउंड ऑफ ई यानी कि वॉवल्स, जो ई होते हैं हमारे 5 वॉवल्स होते हैं, जिसमें से हम आज ई वॉवल्स वाले साउंड पढ़ेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। जो हमारा ई एन होता है, इसको हम लिखते हैं एन। क्या लिखते हैं? एन। तो ब एन, बैन। ब एन, बैन। बी से हमारा ब बनता है, बी से हमारा ब बनता है, डी से हमारा ड बनता है। ऐसे ही एच से हमारा ह बनता है, पी से हमारा प बनता है, एम से हमारा म बनता है और टी से हमारा ट बनता है और के से हमारा क बनता है। थोड़ा सा तो हमने क्या देखा कि जो हमारा ई एन होता है वो हम उसको क्या प्रोनाउंसिएशन करते, कैसे बोलते? एन। ई एन को हम क्या बोलते? एन। तो ब एन, बैन। ड एन, डेन। ड एन, डेन। ह एन, हैन। ह एन, हैन। प एन, पेन। प एन, पेन। म एन, मैन। म एन, मैन। ट एन, टेन। ट एन, टेन। ऐसे ही जो हमारा ई टी होता है, ई टी, इसको हम पढ़ते हैं एट। एट। ब एट, बैट। मैं एक बार और दोबारा से आपको बता देती हूं। ई टी जो हमारा होता है इसको हम पढ़ते हैं एट। एट। ब एट, बैट। ग एट, गेट। म एट, मैट। न एट, नेट। प एट, पैट। स एट, सेट। व एट, वेट। तो आपने देखा बी को हम क्या लिखते हैं? ब लिखते हैं। जी को हम क्या लिखते हैं? ग लिखते हैं। एम को म, एन को न, पी को प, एस को स और वी को व लिखते हैं। ठीक है बेटा। तो हमने देखा कि बी को हम क्या लिखते हैं? ब लिखते हैं। जी को हम ग लिखते हैं। एम को हम मा लिखते हैं। एन को हम ना लिखते हैं। पी को पा लिखते हैं। एस को सा लिखते हैं और वी को व लिखते हैं। तो इसको हम सीधा सा कैसे पढ़ेंगे अब? बैट, गेट, बेट, गेट, मैट, नेट, पैट, सेट, वेट। अब आते हैं हम ईडी के साउंड जो होते हैं हमारे। ई डी को एड पढ़ते हैं, बी ई डी, बैड। बी को हम ब लिखते हैं। एफ से हम फ लिखते हैं। एल से हम ला लिखते हैं। पी से हम प लिखते हैं। आर से हम र लिखते हैं और टी से हम ट लिखते हैं। तो बेड, ब एड, बेड। फ एड, फेड। ल एड, लेड। प एड, पेड। र एड, रेड। ट एड, टेड। ईजी से एग बनता है। बी से ब बनता है। एल से ल बनता है। पी से प बनता है। के से क बनता है। एस से स बनता है। टी से ट बनता है। तो ब एग, बैग। ल एग, लेग। प एग, पेग। क एग, केग। स
एग सेग, ट एग टैग। ईयू, EW जो है हमारा क्या साउंड देता है, ईयू, तो ड यू ड्यू, ड यू ड्यू, ड यू ड्यू। डी से हमारा ड बना, एन से हमारा न बना, पी से हमारा प बना, एम से हमारा म बना, एफ से हमारा फ बना और सी एच से हमारा च बना। तो ये हमारा क्या बना, ड यू ड्यू, न यू न्यू, प यू प्यू, म यू म्यू, फ यू फ्यू, च यू च्यू। तो देखिए क्या बना, ड्यू न्यू प्यू म्यू फ्यू च्यू। ऐसे ही ELL हमारा एल बनता है, ब एल बेल। बी से हमारा ब बना, सी से हमारा स बना, एफ से हमारा फ बना, डब्ल्यू से हमारा व बना, एस से हमारा स बना और टी से हमारा ट बना। तो चलिए पढ़ते हैं इनको, ब एल बेल, स एल सेल, फ एल फेल, फ एल फेल, व एल वेल, स एल सेल, ट एल टेल। और जो डबल ई होते हैं, जो डबल ई के साउंड होते हैं वो हमारा ई का साउंड देते हैं, ब ई बी। बी से हमारा ब बना, एफ से फ बना, जी से ग बना, एच से ह बना, टी से ट बना और एस से स बना। ब ई बी, फ ई फी, ग ई गी, ह ई ही, ट ई टी, स ई सी। तो आपने देखा आज हमने साउंड ऑफ ई के 3 लेटेस्ट वर्ड को पढ़ना सीखा। हम उससे किस तरीके से प्रोनाउंस करेंगे, किस तरीके से हम उनको बोलेंगे, हमने आज इस वीडियो में वो सीखा। तो पहले आप साउंड ऑफ ए सीखे, उसके बाद आप साउंड ऑफ ई पर आए, क्योंकि साउंड ऑफ ई जो है के वर्ड थोड़े से मुश्किल होते हैं साउंड ऑफ ए के मुकाबले। तो पहले आप ए की प्रैक्टिस करें, बाद में आप ई की प्रैक्टिस करें। उसकी वीडियो मैं पहले ही अपने अपने चैनल पे अपलोड कर चुकी हूँ, तो आप वहां से जाकर देख सकते हैं। तो अगर आपको मेरे द्वारा पढ़ाया हुआ ये समझ में आया हो और आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए और ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर कीजिए, क्योंकि आप लोग और नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताइए कि आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। आपका एक लाइक, आपका एक कमेंट ही हमें आगे मोटिवेट करता है वीडियो बनाने के लिए। अगर आप ज्यादा से ज्यादा कमेंट करेंगे तो मैं और भी अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए बनाऊंगी। और आप कमेंट नहीं करेंगे, मेरे चैनल को लाइक नहीं करेंगे, सब्सक्राइब नहीं करेंगे, तो मेरे को आगे वीडियो बनाने के लिए मैं कैसे इंस्पायर होंगी। तो प्लीज कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। इसी के साथ हमारी ये वीडियो समाप्त होती है। बाय बाय बच्चों।